हेलो गाइस, आई एम हितेश त्रिपाठी एंड आई एम योर इंस्ट्रक्टर वाया न्यू टेनिस स्कूल एंड इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू सी प्रॉब्लम वन. ओके, सो वी आर स्टार्टिंग अ न्यू प्लेलिस्ट इन विच वी विल सी प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू ऑनलाइन असेसमेंट्स ऑफ डिफरेंट कंपनीज एंड विच आर इम्पॉर्टेंट फॉर यू लाइक पॉइंट ऑफ इंटरव्यूज एंड ऑनलाइन असेसमेंट्स. ओके, सो वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम प्रॉब्लम वन, दैट इज 2D यूनिग्रिड. ओके, तो ये काइंड ऑफ क्वेश्चन, सबसे पहले मैं आपको इसकी प्रॉब्लम स्टेटमेंट एक्सप्लेन करूंगा. आफ्टर दैट वी विल बिल्ड अप्रोच फॉर दिस प्रॉब्लम एंड आफ्टर दैट वी विल सी द कोड फॉर दिस प्रॉब्लम. ओके, एंड बिफोर दैट लेट्स जस्ट सी व्हाट इज न्यूटन स्कूल. सो एज वी ऑल नो, न्यूटन स्कूल इज एन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म विच हैव डिफरेंट प्रोग्राम्स स्पेशली डिजाइन फॉर यू. देयर फर्स्ट प्रोग्राम दे हैव फॉर यू इज पे आफ्टर प्लेसमेंट प्रोग्राम. Under which what they will do is they will teach you for 6 months, they will make you a full stack developer, and after that they will also get you placed in these different companies which they have tie up with. Okay, so they will make you a full stack developer and then they will get you placed for minimum 5 lakh CTC. So most amazing thing about this program is that is pay after placement program is you don't need to pay even a single penny until and unless you get placed in any of these companies for minimum 5 lakh CTC. Okay. And you can see here also that applications for full stack development course October batch is open right now, so you can apply now if you want to. Second program they have for you is Launchpad Initiative, under which they have different courses for you which have different videos related to different things in computer science, and you can see different courses for free, absolutely for free. Just come to their website, log in or sign up for free and start learning. You will also get certificates after completion of these courses, and you have quizzes there to get or hands on the text you have learned during videos, and you also have Newton School ID so that you can code that coding part. Okay, and at the end, if you haven't subscribed this YouTube channel where we are regularly updating the playlists, different playlists we have for you is for DP, JavaScript, data structures and algorithm, C++, and now also for online assessment problem sets. So you can just go and subscribe there to YouTube channel. So firstly, let's just see problem statement of this question. What we have is you are given a 2D integer grid size m cross n and an integer x. Okay, we are given two things. In one operation you can add x or subtract x from any element in the grid. Okay, so a univalue grid is a grid where all the elements of it are equal. Return the minimum number of operations to make the grid univalue. If it is not possible, return -1. Okay, so simply given kya hai tumhe, you are given a 2D grid. Theek hai, tumhe ek 2D array given hai. Us array mein tumhe kuch kuch elements given hai. Fine. Now you are given one more integer, that is x. Suppose x is equals to 5 hai. Okay. In one operation what you can do is you can add x to any of these numbers or you can subtract x from any of these numbers. Okay. Ab jab tum add ya x karoge ya add y and subtract x karoge. Okay. To in value, in numbers ki values change hogi. So what you have to do is you have to do minimum number of operations to make the grid univalue. तुम्हें इसमें मिनिमम नंबर ऑफ एडिशन और सब्सट्रैक्शन ऑफ एक्स के ऑपरेशंस करने हैं सच दैट ये जो तुम्हारी पूरी ग्रिड है ये यूनिवैल्यू ग्रिड बन जाए. यूनिवैल्यू मीन्स सारी की सारी वैल्यूज इक्वल हो जाएं. ओके, सो दिस इज योर ऑपरेशन. अदरवाइज इफ यू कांट डू दैट ऑपरेशन तो तुम्हें सिंपली क्या प्रिंट कराना है, -1. ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है. आई होप स्टेटमेंट यहां तक क्लियर हो गई होगी. ठीक है, हमारे पास दो चीजें गिवन है, दैट इज अ ग्रिड 2D ग्रिड एंड ए इंटीजर एक्स. नाउ हाउ आर वी गोइंग टू अप्रोच दिस क्वेश्चन. सो सिंपली सी कि कुछ इसके कंस्ट्रेंट्स लिख देता हूं मैं. इस क्वेश्चन के कुछ कंस्ट्रेंट्स हैं, दैट इज अगर मैं n बोलूं तो दैट इज टोटल नंबर ऑफ रोज, m बोलूं तो दैट इज टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स. ओके, n क्रॉस m जो है वो तुम्हारा लेस देन और इक्वल्स टू 10^5 है. दैट इज टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन दिस 2D ग्रिड विल बी लेस देन और इक्वल्स टू 10^5. ओके, एंड दिस इज द थिंग, एंड मैक्सिमम वैल्यू इन दिस 2D ग्रिड कैन बी 10^4. ओके, मैक्सिमम वैल्यू 10^4 हो सकती है. दैट इज अगर मैं बोलूँ ये ग्रिड जी ऑफ आई जे विल बी ऑलवेज लेस देन इक्वल्स टू 10^4. अब तुम्हें मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशन बताने टू मेक द ग्रिड यूनिवैल्यू. ठीक है, और टू मेक ऑल द वैल्यूज इक्वल. फाइन,
तो तुम अब अगर मैं एग्जैक्टली क्या करूं, मैं इस 2D ग्रिड को एक सिंगल लीनियर एरे में कन्वर्ट कर लूं तो कोई प्रॉब्लम होगी? नहीं होगी, बिकॉज ऑब्वियसली मेरे नंबर ऑफ ऑपरेशन हर एलिमेंट को इक्वल बनाने के वो चेंज नहीं होने वाले। तो मैंने सिंपलिसिटी के लिए 2D ग्रिड को कैसे स्टोर कर लिया, एक वेक्टर में ऑफ साइज n क्रॉस m, ओके फॉर नाउ। एंड सिंस वी नो n टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स विल बी लेस देन और इक्वल टू 10^5, सो स्टोरिंग देम इन अ लीनियर एरे विल नॉट गिव अवर ओवरफ्लो कंडीशन, ओके फाइन। अब मुझे एग्जैक्टली क्या करना है, मुझे इस सिंगल एरे में, मेरा क्वेश्चन थोड़ा सा मॉडिफाई हो गया, एंड नाउ आई हैव सिंगल एरे, सपोज दिस दिस, ठीक है, एंड आई हैव टू मेक ऑल दीज एलिमेंट्स इक्वल बाय एडिंग एक्स और बाय सब्सट्रैक्टिंग एक्स टू दीज एलिमेंट्स, एंड वी हैव टू फाइंड मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस, फाइन, ओके। सो हाउ आई एम गोइंग टू डू दैट, एक चीज देखो कि सपोज मैंने इन सारी वैल्यूज को किसके इक्वल बनाया, टारगेट के इक्वल। अब इस टारगेट के इक्वल बनाने के लिए मेरा जो मेन ऑपरेशन है वो होगा क्या, सपोज मैंने इस वैल्यू में कितना ऐड कर दिया, प्लस के टाइम्स एक्स, मैंने इस वैल्यू में के टाइम्स एक्स यूज ऐड कर दिया, और ये करने में मुझे कितने ऑपरेशन लगे, के ऑपरेशन, ठीक है फाइन। इस वैल्यू में मैंने कितना ऐड कर दिया, सपोज के टू एक्स, इसमें मैंने कितना ऐड कर दिया, के थ्री एक्स, सपोज इसमें मुझे टारगेट के इक्वल बनाने के लिए माइनस के एक्स करना पड़ रहा था, ठीक है, और इसमें प्लस के एक्स करना पड़ रहा था, इसमें माइनस के फाइव एक्स करना पड़ रहा था, ठीक है। ऐसे ऐसे कुछ सारी वैल्यूज़ में कुछ ना कुछ चेंजेस होंगे, ठीक है, और वो कुछ चेंजेस सपोज के डैश एक्स के इक्वल होंगे, ठीक है, वेयर के डैश इज नंबर ऑफ ऑपरेशंस टू मेक दिस एलिमेंट इक्वल्स टू टारगेट, ओके फाइन। नाउ एक कंस्ट्रेंट क्या है कि मैं एक नंबर पे एक ही टाइप के ऑपरेशन करने वाला हूँ, दैट इज ईदर आई विल ऐड एक्स इन ऑल द ऑपरेशंस ओवर वन एलिमेंट, और आई विल सब्सट्रैक्ट एक्स फ्रॉम द कॉमन एलिमेंट, ओके, या तो मैं ऐड करूंगा या तो सब्सट्रैक्ट करूंगा, फाइन। अब मैं बोलूंगा कि मेरे पास टू टाइप्स ऑफ ऑपरेशंस हैं, आई हैव टू टाइप्स ऑफ ऑपरेशंस, ओके, ईदर प्लस ऐड और सब्सट्रैक्ट एक्स, ओके। तो मेरा एक चीज देखो, दैट इज ऑल द एलिमेंट्स विच आर लेस देन टारगेट, ऑल द एलिमेंट्स विच आर लेस देन टारगेट वैल्यू, अगर मैं थोड़ा सा क्लियर कर लूँ यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सा क्लियर कर लेता हूँ। सिंपली देखो, जितने भी एलिमेंट्स मेरे जो लेस देन टारगेट हैं, आई हैव टू ऐड समथिंग इन देम सो दैट इट विल बिकम इक्वल्स टू टारगेट, एंड दिस इज कॉमन सेंस। ऑल द एलिमेंट्स इन एरे ए आई, सपोज दिस एरे इज ए, एवरी ए आई विच इज लेस देन टारगेट, आई हैव टू परफॉर्म सम एडिशन ऑपरेशन, सम के टाइम्स ऑफ एक्स ऐड करना पड़ेगा मुझे, ठीक है, एंड ऑल द एलिमेंट्स विच आर ग्रेटर देन और इक्वल्स टू टारगेट। इक्वल टू टारगेट वाले को तुम यहाँ पे सपोज नहीं कर सकते, बट मैंने लिख दिया, ठीक है, मुझे उसमें क्या करना पड़ेगा, सम माइनस के एक्स, ठीक है फाइन। अब ये हो गया मेरा, ठीक है, तो मैं इस पूरी एरे को दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकता हूँ, कैसे, ऑल द एलिमेंट्स विच आर लेस देन करेंट टारगेट वैल्यू एंड ऑल द एलिमेंट्स विच आर ग्रेटर देन करेंट टारगेट वैल्यू। यहाँ तक आई होप सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। सपोज आई पुट ऑल द एलिमेंट्स इन दिस वैक्टर विच आर लेस देन टारगेट, दैट इज ए वन, ए फोर, ए फाइव, ए सेवन एंड ए एट। अब मैंने सोचा कि मुझे इसमें प्लस के एक्स करना था, इसमें प्लस के टू एक्स करना था, प्लस के थ्री एक्स इसमें करना था, के फोर एक्स इसमें करना था, के फाइव एक्स इसमें करना था, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं कि ये टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस मैं कैसे निकाल सकता हूं, मुझे ये एग्जैक्टली निकालना क्या है, मुझे ये सारे के सारे टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस निकालने हैं, बिकॉज आई हैव टू फाइंड आउट मिनिमम नंबर ऑफ ऑपरेशंस जो टारगेट को बनाने में लगेंगे, ठीक है, और जो करेंट मेरा टारगेट है वो कितना है, वो मैंने सपोज किया है इक्वल्स टू टारगेट, ठीक है, तो मेरा टारगेट कितना है ये, ठीक, एंड टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस जो एडिशन के कर रहा हूँ मैं वो कितने, के प्लस के टू प्लस के थ्री प्लस के फोर प्लस के फाइव, ये हैं टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस। तो क्या मैं इनको एक जनरलाइज करके ऐसे लिख सकता हूँ कि टोटल नंबर ऑफ के डैश एक्स मुझे ऐड करने हैं इस पूरी एरे में टू मेक दिस होल एरे इक्वल्स टू टारगेट,
I am generalizing the question little bit, that I have to add k dash x to this whole array, or you can say I have to add k dash times x to sum of this whole array, that is a1, a4, a5, a7 and a8, to sum of this whole array to make this all elements equal to target. Or is sari array mein kitne total elements hain? 5. So I say ki to make this whole thing 5 multiplied target. क्या ये चीज़ सही लिखी है? ये इक्वेशन पे कॉमन सेंस लगाओ. मैंने k डैश टाइम्स x ऐड कर दिया टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स में, दैट इज टोटल इन एलिमेंट्स के सम में, तो ये इक्वल सारे के सारे एलिमेंट्स किसके इक्वल हो जाएंगे? टारगेट के. तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं? 5. तो 5 क्रॉस टारगेट विल बी सिंपली इक्वल्स टू दिस. ठीक है, फाइन. सो फ्रॉम दिस वॉट आई कैन से इज दैट k डैश विल बी इक्वल्स टू सिंपली 5 क्रॉस टारगेट अपॉन x. x इज द वैल्यू जो मैं एक बार में एक ऑपरेशन में ऐड कर सकता हूँ. ठीक है, नाउ ऑब्वियसली नंबर ऑफ ऑपरेशंस विल बी इंटीजर एंड दिस इज कंस्ट्रेंट. ओके, ये कॉमन सेंस है, नंबर ऑफ ऑपरेशन जो होंगे इंटीजर होंगे. सो इफ अगर 5 क्रॉस टारगेट मॉडुलो x is integer, or you can say it is divisible by x, you can say that you can make all these elements equal to target using k dash operations. Okay, तो तुम k dash operations का use करके सारे elements को किसके equal बना सकते हो? Target के equal. Fine. Now simply the same thing you can do for this, all the elements which are greater than target. वहाँ पे तुम्हें simply यहाँ पे equation में क्या change आ जाएगा? तुम्हें टोटल सम से ये जो k डैश x वैल्यू है वो माइनस करनी होगी. ठीक है, तो मैं उसकी भी चीज लिखता हूं, एक बार उसकी इक्वेशन लिखता हूं. ठीक है, ये जो k डैश ऑपरेशंस हैं, आई एम सेइंग दीज ऑपरेशंस आर ऑफ एडिंग वैल्यू x. ठीक है, अब मैं सब्सट्रैक्टिंग वैल्यू x की इक्वेशन लिख रहा हूं. तो इन एलिमेंट्स का मान लो टोटल सम कितना है? सम डैश. ठीक है, मैं उससे कुछ k डबल डैश टाइम्स x सब्सट्रैक्ट कर रहा हूँ, तो मेरे ये जो सारे एलिमेंट्स हैं दीज आर बिकमिंग इक्वल्स टू टारगेट. ठीक है, सपोज ये टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स 6 हैं, तो मैं बोलूंगा 6 मल्टीप्लाइड टारगेट. सो इफ मुझे यहाँ से k डैश की वैल्यू चाहिए तो वो कितनी हो जाएगी? सिंपली सम डैश माइनस 6 टारगेट बाई x इज इक्वल्स टू k डैश. सो आई कैन सिंपली से दैट नाउ k डबल डैश इज टोटल नंबर ऑफ सब्सट्रैक्टिंग ऑपरेशंस आई हैव टू डू. तो टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस कितने हो जाएंगे? सिंपली k डैश प्लस k डबल डैश. ठीक है, तो नाउ आई विल से कि टू मेक ऑल द एलिमेंट्स ऑफ एरे इक्वल्स टू टारगेट टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस आई हैव टू डू ऑफ एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन विल बी सिंपली k डैश एंड k डबल डैश, वेयर k डैश विल बी इक्वल्स टू दिस and k double dash will be simply equals to this thing. ठीक है, I have explained you everything till now and I hope सब सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी. जहाँ पे 5 क्या है? Total number of elements which are less than target and 6 is total number of elements which are greater than target. Okay, fine. एक चीज़ यहाँ पे चेक करनी पड़ेगी, that this thing must be divisible by x. अगर ये चीज़ divisible by x है only then we can use subtract operations to make all these elements equal to target. Otherwise, हम subtract operation use नहीं कर सकते to make that all those elements equals to target. ठीक है, तो यहाँ तक हमें सारी चीज़ें समझ में आ गई. अब मुझे ये पता चल गया कि किसी एक particular target के लिए मुझे answer कैसे निकालना है, है ना? मुझे किसी particular target, suppose I have this target value and how I have to find the answer for this target value. Okay, now I simply told you in the starting of the question कि maximum value जो इस grid में हो सकती है that can be simply equals to g of ij will be always less than equals to 10^4. ठीक है, तो what if I iterate in all the targets और मैं एक एक target को बार बार consider करूँ. ठीक है, मैं 0 से 10^4 तक सारी की सारी values एक बार target लूँ. ओके, एंड हर value के लिए k dash plus k double dash की value निकालूँ एंड
एट द एंड आई विल बी अपडेटिंग माई आंसर एज मिनिमम ऑफ ऑल दीज वैल्यूज। ओके, अब ये ब्रूट फोर्स अप्रोच की थोड़ी सी हम कॉम्प्लेक्सिटी चेक करते हैं। तो ये हो गई ओ ऑफ 10^4। ठीक है, नाउ फॉर एवरी टारगेट वैल्यू आई हैव टू कंप्यूट द वैल्यू ऑफ k' and k". हाउ कैन आई डू डैट? मुझे क्या करना पड़ेगा, हर टारगेट वैल्यू से एलिमेंट्स लेस देन टारगेट एंड ग्रेटर देन टारगेट निकालने। दैट थिंग आई कैन डू सिंपली यूजिंग बाइनरी सर्च। ओके, सो दिस इज द क्वेश्चन ऑफ बाइनरी सर्च एंड आई एक्सप्लेन यू एवरीथिंग अबाउट दिस। तो ये सिंपली क्वेश्चन बाइनरी सर्च का है, कैसे तुम टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स लेस देन टारगेट निकालते हो और फिर उसके लिए ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हो, फिर टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स ग्रेटर देन टारगेट फिर उसके लिए ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हो एंड सिंपली अपडेट योर आंसर एज मिनिमम ऑफ k' + k" फॉर ऑल दीज वैल्यूज फ्रॉम 0 to 10^4। ओके फाइन, तो आई और बाइनरी सर्च की कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी इंटू लॉग ऑफ एन। ओके, तो टोटल कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द सॉल्यूशन विल बी 10^4 मल्टीप्लाई लॉग एन। फाइन, तो ये रही कॉम्प्लेक्सिटी। नाउ लेट मी शो यू द कोड, सूडो कोड फॉर दिस क्वेश्चन एंड इफ़ यू स्टिल हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन कॉमेंट सेक्शन, आई विल एक्सप्लेन यू अगेन। फाइन, तो हेयर इन न्यूटन स्कूल आई डी आई एम शोइंग द कोड। सपोज ये मेरी बाइनरी सर्च का फंक्शन है एंड आई एम नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन यू बाइनरी सर्च अगेन बिकॉज आई हैव ऑलरेडी डन इट इन DSA प्लेलिस्ट। सो इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन जस्ट गो एंड चेक बाइनरी सर्च वीडियो इन दिस प्लेलिस्ट एंड यू विल गेट इट सिंपली। ओके, दिस इज प्लेलिस्ट फॉर डायनेमिक प्रोग्रामिंग, यू कैन जस्ट गो टू द प्लेलिस्ट ऑफ DSA एंड यू विल गेट लोअर बाउंड अपर बाउंड थिंग एंड यू विल सिंपली फाइंड आउट टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स लेस देन द की वैल्यू। ठीक है, तो ये जो फंक्शन है मेरा ये मुझे रिटर्न करेगा टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स लेस देन और इक्वल्स टू की। अब इन द एंड आई विल मेक अ वेक्टर, आई विल पुट ऑल द वैल्यूज ऑफ 2D ग्रिड इन दिस वेक्टर एंड आई विल सॉर्ट दैट वेक्टर। ठीक है, क्योंकि मैं बाइनरी सर्च किस में लगाता हूँ, सॉर्टेड पार्ट में। नाउ आई विल सिंपली टेक अ सेट एंड मैं सेट में सारी वैल्यूज डालूंगा और अगर सारी की सारी वैल्यूज ऑलरेडी सेम है, दैट इज सेट का साइज 1 है, सो आई विल रिटर्न 0, आई हैव टू डू 0 ऑपरेशन। अदरवाइज मैंने एक प्रीफिक्स सम एरे बनाई। नाउ व्हाट इज द नीड ऑफ प्रीफिक्स सम एरे? मैंने सारे एलिमेंट्स जो टारगेट से छोटे थे वो कहाँ रखे? दिस साइड, दैट इज ऑल द एलिमेंट्स लेस देन टारगेट। इस साइड क्या है? ग्रेटर देन टारगेट। नाउ मुझे k' की वैल्यू निकालने के लिए एग्जैक्टली चाहिए क्या था? सम ऑफ ऑल दीज एलिमेंट्स भी चाहिए था। तो सम ऑफ ऑल दीज एलिमेंट्स मुझे ओ ऑफ 1 में मिल जाए, दैट्स वाई आई मेड अ प्रीफिक्स एरे ऑफ सम। ठीक है, प्रीफिक्स एरे से मुझे ओ ऑफ 1 में सम मिल जाएगा एंड दिस थिंग ऑल्सो आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड यू हाउ यू कैन डू सो यूजिंग प्रीफिक्स एरेज। ठीक है, तो ये भी तुम्हें मिल जाएगा प्लेलिस्ट में। इफ़ यू वॉन्ट द वीडियो लिंक यू कैन जस्ट आस्क मी इन कॉमेंट सेक्शन। नाउ मैंने एक प्रीफिक्स एरे बना ली और प्रीफिक्स एरे में प्रीफिक्सेस का समय स्टोर कर दिया। फिर मैंने एक आंसर वेरिएबल लिया जिसमें मैंने इनिशियली क्या किया है, सिंपली आंसर को इंट मैक्स से इनिशियलाइज कर दिया और फिर मैंने 0 to 10,000 तक सारी के सारे टारगेट एक एक बार सपोज किए। सी में मेरे पास आया ऑल द वैल्यूज लेस देन और इक्वल्स टू करेंट टारगेट, देन आई सिंपली फाइंड पुट इट टू कंडीशंस। इफ ऑल द एलिमेंट्स इन द वेक्टर इज ग्रेटर देन टारगेट, उस केस में मैंने सिंपली k" की वैल्यू निकाली। ठीक है, और k" की वैल्यू निकालने से पहले आई सिंपली चेक्ड दैट जो हमारा वैल्यू है इक्वेशन जो मैंने आपको बताई थी वो मॉडुलो x इज इक्वल टू 0 है या नहीं, बट बिकॉज इट मस्ट बी डिविजिबल बाय x एंड इफ इट इज तो मैं टोटल नंबर ऑफ ऑपरेशंस ऑफ सब्सट्रैक्शन xx में स्टोर कर लूँगा। ठीक है, एंड सिंपली अगर मेरे पास कुछ एलिमेंट्स हैं जो टारगेट से करेंट टारगेट से छोटे हैं तो मैं क्या करूँगा, सिंपली पहले वो वाली चीज़ अपने करेंट ऑपरेशंस में ऐड कर दूंगा और फिर उसके बाद टोटल नंबर ऑफ सब्सट्रैक्शन ऑपरेशन अपने करेंट ऑपरेशन में ऐड कर दूंगा एंड एट द एंड आई विल सिंपली चेक कि मेरा अगर फ्लैग जो है वो 0 है, इट मींस कि मैं सारे एलिमेंट्स को करेंट टारगेट के इक्वल बना सकता हूँ एंड जो मेरा आंसर है वो प्रीवियस आंसर से बड़ा है तो मैं आंसर को मिनिमम से अपडेट कर दूंगा सिंपली। ओके, एंड एट द एंड आई विल सिंपली प्रिंट द आंसर। दिस इज ओनली फॉर क्रॉस चेकिंग द आंसर, जो मेरा टारगेट आया है फाइनल टारगेट फॉर द मिनिमम वैल्यू मैं उसको चेक कर रहा हूँ कि सारे एलिमेंट्स को उसके इक्वल बना सकता हूँ या नहीं। अगर बना सकता हूँ तो आई विल सिंपली रिटर्न आंसर, अदरवाइज आई विल सिंपली रिटर्न -1।
So if you have any doubt, you can ask me in comment section. Thank you guys for watching this video. If you haven't checked Newton School yet, just go and check their website newtonschool.co, check their pay after placement program and launchpad initiative, and if you want to know anything, you can just ask me in comment section. Again, subscribe this YouTube channel, that is Code Kitchen Newton School. Thank you guys for watching.